अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं आयुर्वेद लाइफ यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका भाई महराज हकीम। आज आपको सिखाएंगे काला जीरा से आपको दो रोग ठीक करने के बारे में। एक है सर्दी खांसी जुखाम, दूसरा है लो प्रेशर हाई प्रेशर ब्लड का। तो देखिए काला जीरा नहीं, ये काला हीरा है। काला जीरा नहीं, ये काला हीरा है और बुखारी शरीफ के हदीस में भी आया है। काला जीरा मौत को छोड़ के हर दवा में, हर आयुर्वेद दवा बनाने में इसका ज़रूरत है। तो काला जीरा बहुत ही अच्छा और सदियों पुराना, आज से नहीं कई हजार साल पुराना है। हमारे नबी भी खाते थे इंशाअल्लाह। कुछ अगर असुविधा या परेशानी होता था, मधु ओरिजिनल मधुमक्खी का और ये काला जीरा खाते थे। और इस काला जीरा से सर्दी खांसी जुखाम जो है आपका ठीक हो जाएगा। कुछ लोगों का सर्दी खांसी जुखाम होता है, दवा खाता है, दवा खाने के बाद कुछ दिन ठीक रहता है, फिर उसके बाद सर्दी खांसी जुखाम लगा ही रहता है। वो अलग तरह का बीमारी है। वो अगर ठीक नहीं होता है तो इसी काला जीरा से आपका ठीक होगा। काला जीरा के तेल से आपका ठीक होगा। ये पुराना जो बीमारी जो डॉक्टर ठीक नहीं कर पा रहा है, एलोपैथी डॉक्टर, आपका ठीक होगा इंशाअल्लाह। देखिए इसे आप खाइए, किसी भी तरह से खाइए। सुबह खाइए, आप शाम को खाइए, आप कुछ छोटा मोटा नाश्ता कर रहे हैं उसके साथ थोड़ा काला जीरा का तेल ले लीजिए, खा लीजिए। आप इसे देखते हैं बिस्कुट वगैरह रोटी में काला जीरा दिया जाता है, कितना अच्छा स्वाद लगता है। और इससे देखिए ये काला जीरा आपका वायरस से भी आपको मुक्ति देगा। छोटा मोटा कोई भी वायरस हो, बड़ा भी वायरस हो, अल्लाह ने चाहा तो यही काला जीरा से आपको शिफा अदा कर देगा। और आपको हाई प्रेशर या लो प्रेशर का प्रॉब्लम है, अगर आपको हाई प्रेशर है या लो प्रेशर का प्रॉब्लम है किसी को, तो ये काला जीरा खाने से, काला जीरा का तेल खाने से ये एकदम कंट्रोल में रखता है। बीचों बीच ना तो लो प्रेशर होता है और ना तो हाई प्रेशर होता है, एकदम मीडियम यानी नियंत्रण में रखता है। काला जीरा आप लोग खाइए। काला जीरा देखिए बहुत ही बड़ा एक दवा है। आयुर्वेद दवा बनाने जाइएगा तो ऐसे 10 से 20 दवा है जो काला जीरा नहीं होगा तो चलेगा, लेकिन और भी जो हज़ारों किस्म के दवा है वो सब दवा में आपको काला जीरा चाहिए। काला जीरा क्यों देता है? काला जीरा दवा में इसलिए दिया जाता है, जो हम दिए हैं, ये जो दवा में हमने जो जड़ इस्तेमाल किए हैं या जड़ का पत्ता, जड़ का डाली या जड़ का निचोड़ के उसका रस को इस्तेमाल किया गया है, अगर उससे काम नहीं बना तो ये काला जीरा वो काम कर देगा। काला जीरा हज़ारों दवा है, हज़ारों दवा का दवा है, ये इतना अच्छा है। काला जीरा आप लोग खाइए सुबह शाम, इंशाअल्लाह देखिए आपका सर्दी खांसी जुकाम और हाई प्रेशर लो प्रेशर जो होता है आपका शरीर में, इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगा। लेकिन देखिए कोई भी चीज़ दवा के हिसाब से खाना चाहिए। आपका बुखार होता है तो आप दवा खाते हैं, कोई बोलता है हाँ हमने खाया है हमारा कुछ नहीं हुआ है, भैया ये सब बेकार के बातें हैं। अरे भैया दवा के जैसा खाए, आप दवा खरीद के लाएंगे, दवा खाएंगे, दवा नियम से खाना होगा ना। अगर एक ही बार में आप सब दवा को खा लेंगे तो आप मर जाएंगे या हॉस्पिटल में जाना पड़ सकता है। इसलिए दवा को जिस हिसाब से उसका जो बनाया गया है प्रोसेस, 50 ग्राम 25 ग्राम 2 ग्राम 4 ग्राम 10 ग्राम ml के हिसाब से वो खाया जाता है, ऐसे ही खाया जाता है ना। तो उसे डेली कंटिन्यू करना पड़ता है। कंटिन्यू करने से ही ना ठीक होगा, उसका असर जो है आपका शरीर में असर होगा, तब तो वो बीमारी आपका भागेगा, यही ना होता है। तो इसे भी आपका शरीर में असर लाना होगा काला जीरा का ऑयल का। और देखिए काला जीरा का ऑयल खाने से आपका गैस एसिडिटी भी चला जाएगा इंशाअल्लाह। देखिए हम बोल रहे हैं, ये बात नहीं है, आप लोग सच कीजिए। इसका भी हदीस है, आयुर्वेद दवा बनाने का भी बहुत बड़ा हदीस है, बहुत पुराना हदीस है, बहुत पुराना। देखिए पढ़िए और जानिए और देखिए, इसे खाइए। देसी लोग देसी दवा के तरफ आइए। विदेशी दवा तो आप लोग इतने खा लिए हैं, 70-75 साल से आप खा रहे हैं दवा, और ये
35-30 साल हो गया है, एक तो विदेशी दवा तो एकदम भर गया है, जितना भर गया है उतना रोग आ गया है। अरे भाई 30-35 साल पहले इतना रोग था नहीं, अब आ गया है। नया खाना, नया तेल, नया सब कुछ इसलिए आ गया है। इसलिए आप लोग जो कीजिए, देसी दवा को अपनाइए, ठीक है, देसी दवा